अगर हार्ट के ऊपर स्टेथोस्कोप लगा के ऑस्कल्टेट किया जाए तो दो टाइप की हार्ट साउंड सुनाई देती हैं। पहले का नाम होता है लब और दूसरे का नाम होता है डब। लब मतलब फर्स्ट हार्ट साउंड और डब मतलब सेकंड हार्ट साउंड। अच्छा, अब ये फर्स्ट और सेकंड हार्ट साउंड बनती क्यों है और सुनाई क्यों देती है? देखिए, ये हमारे हार्ट के दो वेंट्रिकल के बीच में होते हैं वाल्व्स। ये हो गया लेफ्ट वेंट्रिकल, ये हो गया लेफ्ट एट्रिया, इसके बीच में होता है माइट्रल वाल्व। और राइट एट्रिया और राइट वेंट्रिकल के बीच में ये होता है ट्राइकस्पिड वाल्व। अब ये माइट्रल, आपको ये भी पता होना चाहिए कि माइट्रल वाल्व को बाइकस्पिड वाल्व भी बोलते हैं। इसका रीजन बहुत सिंपल है कि ये जो बाइकस्पिड होता है इसमें ऐसे दो कस्प होते हैं और जो ट्राइकस्पिड होता है उसमें ऐसे तीन कस्प होते हैं। तो जैसा दिखता है वैसा इसका नाम है बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड। ये जब माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व या फिर बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वाल्व जब बंद होते हैं, इनका जब क्लोजर होता है तब प्रोड्यूस होती है फर्स्ट हार्ट साउंड। अब आप ऐसे सोचिए कि ये जो लेफ्ट वेंट्रिकल है इसके पास एलए से ब्लड आ गया और राइट वेंट्रिकल के पास राइट एट्रिया से ब्लड आ गया। इस ब्लड को आने के बाद ये दोनों एक साथ कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल, और इस ब्लड को लेफ्ट वेंट्रिकल फेंक देता है एओर्टा के अंदर और राइट वेंट्रिकल फेंक देता है पल्मोनरी आर्टरी के अंदर। अब ये ब्लड वापस एट्रिया में ना चला जाए, मतलब जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा वेंट्रिकल तो ये ब्लड एओर्टा में ही जाए और एट्रिया के अंदर ना जाए। इसको प्रिवेंट करने के लिए ये वाल्व्स जो खुले होते हैं ब्लड के आने के टाइम पे ये बंद हो जाते हैं और इनके बंद होने पे जो साउंड प्रोड्यूस होती है उसे बोला जाता है फर्स्ट हार्ट साउंड। अब ये फर्स्ट हार्ट साउंड यहां पे लिख देते हैं कि ये प्रोड्यूस होता है produced on closure of mitral valve and tricuspid valve. माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व दोनों को मिला के बोला जाता है एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व। एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में ये दोनों वाल्व्स होते हैं, इसलिए एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व भी बोला जाता है इनको। अब जो सेकंड हार्ट साउंड होती है ये हो गई फर्स्ट हार्ट साउंड। सेकंड हार्ट साउंड जो होती है जिसको हम डब भी बोलते हैं, ये प्रोड्यूस होती है जब एओर्टिक और पल्मोनरी, मतलब कि ये एओर्टिक वाल्व और ये पल्मोनरी वाल्व, जब ये दोनों वाल्व बंद होते हैं। अब आप ऐसा सोचिए कि लेफ्ट वेंट्रिकल जो है वो रिलैक्स करना शुरू हुआ, उसने कॉन्ट्रैक्ट करके पूरा ब्लड एओर्टा में और राइट वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्ट करके पूरा ब्लड पल्मोनरी आर्टरी में पुश कर दिया। अब ये रिलैक्स करेगा ताकि अगली साइकिल के लिए ब्लड आ पाए। जब ये रिलैक्स करेगा तो ये ब्लड वापस नीचे ना आ जाए, मतलब एओर्टा में और पल्मोनरी आर्टरी में जो ब्लड पुश करा गया है, लेफ्ट वेंट्रिकल ने एओर्टा में पुश किया और राइट वेंट्रिकल ने पल्मोनरी आर्टरी में पुश किया, ये ब्लड रिलैक्सेशन के वक्त वापस ना आ जाए। तो उसको प्रिवेंट करने के लिए ये एओर्टिक वाल्व और ये पल्मोनरी आर्टरी का वाल्व, पल्मोनरी वाल्व, ये दोनों बंद हो जाते हैं और इस बंद होने से, इस क्लोजर से आवाज बनती है सेकंड हार्ट साउंड यानी कि डब। यहां लिख देते हैं प्रोड्यूस्ड ऑन क्लोजर ऑफ एओर्टिक एंड पल्मोनरी वाल्व। एओर्टिक और पल्मोनरी वाल्व को, एओर्टिक और पल्मोनरी वाल्व को मिला के बोला जाता है सेमील्यूनर वाल्व्स। मतलब ये दोनों वाल्व सेमील्यूनर वाल्व कहलाएंगे और माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व कहलाएंगे। ये होती हैं दोनों नॉर्मल हार्ट साउंड जो प्रोड्यूस होती हैं वाल्व के क्लोजर से। अब इसके बाद आते हैं एबनॉर्मल हार्ट साउंड। अब एबनॉर्मल हार्ट साउंड होते हैं थर्ड और फोर्थ। थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड प्रोड्यूस होते हैं ब्लड के फ्लो से, मतलब कि फर्स्ट और सेकंड हार्ट साउंड तो वाल्व के क्लोजर से प्रोड्यूस हो गए, लेकिन अगर लेफ्ट एट्रिया और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में जो ये ब्लड का फ्लो है इसकी अगर आवाज आने लगे तब प्रोड्यूस होगा थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड। अब थर्ड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है एलए से एलवी के बीच में जब ब्लड जाता है, लेकिन यह होता है जब अर्ली डायस्टॉल होता है। अच्छा, और फोर्थ हार्ट साउंड भी तभी प्रोड्यूस होता है जब एलए से एलवी के बीच में ब्लड जाएगा, लेकिन यह होता है एट्रियल
कॉन्ट्रैक्शन के टाइम पे। ठीक है, अब इसको डिटेल में समझिए। थर्ड हार्ट साउंड और फोर्थ हार्ट साउंड प्रोड्यूस क्यों होता है, तो उसके लिए आपको नॉर्मल फिजियोलॉजी पढ़नी पड़ेगी, समझनी पड़ेगी थोड़ी सी, कि एलए और एलवी के बीच में जो ये ब्लड का फ्लो है ये दो पार्ट में होता है। पहले ये जो माइट्रल वाल्व है, ये वाला जो माइट्रल वाल्व है, पहले ये खुलेगा और एलए के अंदर जितना ब्लड पड़ा है वो पूरा एलवी में आ जाएगा, तो इसको बोलते हैं अर्ली डायस्टॉल। इस टाइम पे एलए कॉन्ट्रैक्ट नहीं करता, जो ब्लड है एज इट इज ग्रेविटी की वजह से एलए एलवी के अंदर आ जाता है, एलए के ऊपर एलए से एलवी में आ जाता है, इसे बोलते हैं अर्ली डायस्टॉल। और ये अर्ली डायस्टॉल में जो ये ब्लड का फ्लो है, अगर इसमें साउंड आ गई तो वो थर्ड हार्ट साउंड जैसी सुनाई देती है। मोस्टली ये होता है जो वॉल्यूम ओवरलोड की सिचुएशंस होती हैं या फिर कंजेस्टिव हार्ट डिसीज में। कंजेस्टिव का मतलब होता है अगर बहुत ज्यादा ब्लड जितना होना चाहिए 5 लीटर उससे बहुत ज्यादा हो जाए और बॉडी वॉल्यूम ओवरलोड में, मतलब पानी शरीर के अंदर कुछ ज्यादा ही हो गया, जो कि मोस्टली हार्ट फेलियर के पेशेंट में या किडनी फेलियर के पेशेंट्स में मिलता है, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर। तो अब ये जो इतना सारा ब्लड है ये जब ऊपर एलए से एलवी में आएगा तो उससे एक साउंड प्रोड्यूस हो जाएगी। और ये जो सेकंड हार्ट साउंड है ये होता है लेट डायस्टोली में या फिर एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन के टाइम पे। मतलब अब जितना यहां पे ब्लड पड़ा हुआ था ये तो चला गया एलवी के अंदर, अब थोड़ा सा ब्लड और जो बचा हुआ है जो कि ग्रेविटी की वजह से नहीं गया, और ये साइकिल कंटिन्यूस चल रही है, तो पल्मोनरी वेन से हार्ट के अंदर ब्लड तो आ ही रहा है लंग्स के थ्रू ऑक्सीजन लेके, तो ये जो थोड़ा सा एक्स्ट्रा ब्लड है ये एलए से एलवी में जाता है एट्रिया जब कॉन्ट्रैक्ट करता है। अब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा और ये ब्लड पुश कर देगा एलवी के अंदर। अगर माइट्रल वाल्व में कोई डिसीज है, ये जो माइट्रल वाल्व है इसमें कोई डिसीज है, या फिर ये जो एलवी की वॉल है इसमें अगर स्टिफनेस है, तब फोर्थ हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। मतलब फोर्थ हार्ट साउंड एलए से एलवी में ब्लड का जो फ्लो है उसी के दौरान सुनाई देगी, लेकिन ये एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन जब होता है तब सुनाई देगी। और ये मोस्टली मिलता है अगर लेफ्ट वेंट्रिकल की हाइपरट्रॉफी हो जाए। हाइपरट्रॉफी लेफ्ट वेंट्रिकल की होती ही हाई ब्लड प्रेशर यानी कि हाइपरटेंशन की कंडीशन में है। तो सम अप करने के लिए जो फर्स्ट हार्ट साउंड है और सेकंड हार्ट साउंड है ये दोनों प्रोड्यूस होते हैं वाल्व के क्लोजर से, और जो थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड है ये प्रोड्यूस होते हैं ब्लड के फ्लो से। थर्ड हार्ट साउंड अर्ली डायस्टॉल, मतलब एलए से एलवी के बीच में जब ब्लड आ रहा है उस टाइम पे होगा, लेकिन इस टाइम पे एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट नहीं करा, शुरू में जो ग्रेविटी की वजह से ब्लड आ जाता है उस टाइम पे अगर हार्ट साउंड प्रोड्यूस हो गया ब्लड के फ्लो के टाइम पे तो वो होगा थर्ड। और जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा और ब्लड एलए से एलवी में आएगा तब प्रोड्यूस होगा फोर्थ हार्ट साउंड।